तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने कॉमेडी शॉर्ट वीडियो को कैसे एडिटिंग कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मेरा एडिटिंग वाली वीडियो देख लीजिए, एक 10 सेकेंड का है। आलू सड़े सड़े, अच्छा, टमाटर सड़े सड़े, आप सबको ठंड मुबारक, रजाई में पड़ी पड़ी। तो दोस्तों आपने वीडियो को देख लिया है, तो आज की इस वीडियो में आप लोग को यही बताने वाला हूं कि आप अपने कॉमेडी शॉर्ट वीडियो को कैसे एडिटिंग कर सकते हैं, अपने वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट को कैसे ऐड करना है, अगर अपने वीडियो में कोई मीम्स वगैरह लगाना है तो वो भी मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताकर देने वाला हूं। और फनी साउंड इफेक्ट एंड मीम्स कैसे डाउनलोड करना है, कहां से डाउनलोड करना है, सारा कुछ आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताकर देने वाला हूं। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरी हर एक आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फाइनली गाइस, तो मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले तो मैं बता देता हूं आप लोगों को, जो ये वीडियो जो मैंने एडिटिंग किया था, जो स्टार्टिंग में दिखाया है, वो मैं कौन सी ऐप से किया है। सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूं आप लोगों को। तो मैंने उस वीडियो को एडिटिंग किया था कैपकट की मदद से। ये रहा हमारे पास कैपकट, ठीक है। तो मैं इसी एप्लीकेशन से एडिटिंग किया है, और ये ऐप आपको प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा। अगर आपको कैपकट की एप्लीकेशन चाहिए तो आप मुझे फेसबुक पेज पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा, जहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूंगा कि कैपकट को कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। तो फेसबुक पेज पर फॉलो कर लीजिएगा। और कैपकट को एडिटिंग करने से मतलब ओपन कर लेने से पहले आपको VPN को कनेक्ट करना होता है, तभी आप कैपकट एप्लीकेशन से एडिटिंग कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरा VPN पहले से कनेक्ट है। यहाँ पे अगर डिस्कनेक्ट कर देंगे तो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो आप मुझे फेसबुक पेज पर फॉलो कर लीजिएगा, जिसमें मैं आप लोगों को डिटेल में बताकर दे दूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से अभी मैं अपना कैपकट एप्लीकेशन है जो ओपन कर चुका हूँ। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे न्यू वीडियो पे क्लिक करना है। न्यू वीडियो पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों सबसे पहले उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिस वीडियो को आप एडिटिंग करना चाहते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है, और सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों नीचे HD का ऑप्शन आ रहा है, तो HD वाला पे टिक लगा देना है, ताकि आपका जो वीडियो का क्वालिटी है वो कभी खराब ना हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने वीडियो को ऐड कर दिया है। ऐड कर लेने के बाद दोस्तों सबसे पहले तो मैं वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ आपको। आलू सड़े सड़े, टमाटर सड़े सड़े, आप सबको ठंड मुबारक, रजाई में पड़ी पड़ी। तो दोस्तों आपने वीडियो देख लिया, और वीडियो के एंड में आपको यहाँ पे कैपकट का वाटरमार्क दिख जाता है। इसको आपको क्या करना है, डिलीट कर देना है। और ये हमारा वीडियो नहीं है, किसी सब्सक्राइबर का वीडियो है जो मुझसे बात कर रहे थे इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, जो बोल रहे थे कि कैसे आपने वीडियो को एडिटिंग किया है, थोड़ा एडिटिंग करके मुझे पर्सनल बता दीजिए। तो मैंने बोला लाओ भाई इसके ऊपर एक वीडियो बना देता हूँ, जिससे आप लोग को सीख भी जाएंगे और जिसको ज़रूरत है वो भी सीख जाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले अब यहाँ पे मैं एडिटिंग शुरू करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो बोलता है आलू सड़े सड़े, आलू सड़े सड़े, तो मुझे यहाँ पे एक फनी साउंड इफेक्ट लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नीचे ऑडियो का ऑप्शन मिल रहा है, ऑडियो पे क्लिक करना है, और यहाँ पे देखिए साउंड पे क्लिक कर देना है। साउंड पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर में आपको यहाँ पे देखिए फाइल का आइकन देखने को मिलेगा। फाइल वाला आइकन पे आना है, और यहाँ पे डिवाइस पे जाना है, और डिवाइस पे आने के बाद आपको वही साउंड इफेक्ट दिखेगा जो आपने डाउनलोड करके रखा है, ठीक है। तो चलिए मैं उस साउंड इफेक्ट को मैं जल्दी से ढूंढ लेता हूँ जो लगाना चाहता हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए ये फनी साउंड इफेक्ट है, मैं उसको ले लेता हूँ। ले लेने के बाद दोस्तों इसको आपको अच्छे जगह पे सेट करना है, मतलब जहाँ आप नहीं बोल रहे हो कुछ, वहीं पे आपको फनी साउंड इफेक्ट को ऐड करना है। ऐसा नहीं कि आप जहाँ बोल रहे हो वहीं पे फनी साउंड इफेक्ट को ऐड कर दो, तो आपका आवाज़ अच्छे से पकड़ में नहीं आएगा, समझ में नहीं आएगा लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे अच्छे से आपको सेट कर लेना है। तो प्ले कर लेता हूँ। आलू सड़े सड़े, अच्छा, तो यहाँ पे देखिए आलू सड़े सड़े, तो यहाँ पे बोलता है अच्छा। तो यहाँ पे लास्ट में हंसने वाला भी आवाज़ आ रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे देखिए स्प्लिट कर दिया हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए स्प्लिट कर दिया हूँ। यहाँ पे क्लिक करना है, और नीचे यहाँ पे स्प्लिट का ऑप्शन मिल जाएगा। स्प्लिट पे क्लिक करेंगे तो कट जाएगा, और आगे का जो पार्ट है हम उसको डिलीट कर देंगे कुछ इस तरीके से। देखिए अभी वीडियो को प्ले करते हैं फिर से। आलू सड़े सड़े, अच्छा, टमाटर सड़े सड़े, टमाटर सड़े सड़े के बाद भी एक फनी साउंड इफेक्ट लगाना है मुझे। तो उसी तरीके से आपको अपने डिवाइस पे जाना है, और जो साउंड इफेक्ट है वो भी वीडियो के एंड तक देखते रहिए। आपको फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से लेना है वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए जो भी साउंड इफेक्ट है अभी हमारे पास उसको ले लेते हैं। तो ये वाला ले लिया है। ले लेने के बाद दोस्तों इसको यहाँ पे क्लिक करना, और यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देना है, जिससे आपके वीडियो में ऐड हो जाएगा। सड़े, आप सब देखिए फिर से प्ले करते हैं वीडियो को। आलू सड़े सड़े, अच्छा, टमाटर सड़े सड़े,
आप सबको ठंड मुबारक, यहाँ उस पे भी मुझे एक साउंड इफेक्ट लगाना है। तो फिर से आपको सेम उसी प्रोसेस को लेना है और गैलरी पे जाना है, डिवाइस में जाना है, डिवाइस पे जाने फिर से मैं कोई अलग साउंड इफेक्ट में ले लेता हूँ। तो दोस्तों ये रहा वो साउंड इफेक्ट, तो मैं इसको भी ऐड कर लेता हूँ सेम उसी तरीके से। तो देखिए फिर से प्ले करता हूँ वीडियो को। आप सबको ठंड मुबारक रजा तो देखिए ठंड मुबारक जहाँ पे बोलता हूँ वहीं पे ये साउंड इफेक्ट आ जाता है, वहाँ पे नहीं आना चाहिए। आप सबको ठंड मुबारक रजा में अभी मैं इसको थोड़ा और आगे ले लेता हूँ। आप सबको ठंड मुबारक रजा में पड़ी पड़ी तो यहाँ पे एक और साउंड इफेक्ट मुझे लगा, रजा में पड़ी पड़ी रजाई में पड़े पड़े बोलता है ना, तो और एक यहाँ पे शॉकिंग वाला साउंड इफेक्ट लेना है मुझे। तो फिर से आपको सेम उसी प्रोसेस को जाना है, यहाँ पे फाइल वाला आइकन पे जाना है, बैक कर लेता हूँ कहीं गलती, फाइल वाला आइकन डिवाइस पे जाना है और यहाँ पे जो शॉकिंग वाला साउंड इफेक्ट है हम उसको ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये रहा शॉकिंग वाला साउंड इफेक्ट, तो मैं इसको ले लेता हूँ। ले लेने के बाद यहाँ पे आपको वीडियो में अच्छे से लगाना है, देखिए कुछ इस तरीके से। ठंड मुबारक रजा में पड़ी पड़ी यहाँ पे देखिए मैंने और आगे कर लिया आपको। रजा में पड़ी पड़ी देखिए अब वीडियो को पूरा प्ले करता हूँ मैं। आलू सड़े सड़े अच्छा टमाटर सड़े सड़े आप सबको ठंड मुबारक रजा में पड़ी पड़ी तो मैंने यहाँ पे देखिए शॉकिंग वाला साउंड इफेक्ट भी लगा लिया है। लगा लेने के बाद दोस्तों ये जो साउंड इफेक्ट है वीडियो के बराबर में रख देना है, ठीक है। और यहाँ पे साउंड इफेक्ट पे क्लिक करके आपको नीचे स्प्लिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे स्प्लिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्प्लिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आगे से जो पार्ट है उसको हम डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके का हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, वीडियो को थोड़ा स्प्लिट करेंगे। वीडियो पे क्लिक किया है, क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे नीचे स्प्लिट का आइकन देखने को मिलेगा, स्प्लिट पे क्लिक करेंगे और जो सामने का जो छोटा पार्ट है हम उसको थोड़ा स्लो मोशन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे देखिए स्पीड का ऑप्शन आ रहा है, स्पीड पे क्लिक करना है और यहाँ पे नॉर्मल पे जाना है। नॉर्मल पे जाने के बाद आपको स्पीड को थोड़ा ज़्यादा कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे ज़्यादा कर लिया है, यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके। तो थोड़ा और स्पीड करना, तो अगर आप थोड़ा बहुत और स्लो करना चाहते हैं तो उसी नॉर्मल पे जाना है और थोड़ा सा मैं और स्लो कर देता हूँ इसको। तो इस तरीके से ले लिया है। तो मुझे और एक और साउंड इफेक्ट लगाना है। शॉकिंग वाला जो साउंड इफेक्ट है सिर्फ शॉकिंग तक ही रहने देते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, बैक कर लेते हैं। बैक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे साउंड के बगल में एक्सट्रैक्ट का ऑडियो आ रहा है, मतलब एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन आ रहा है। एक्सट्रैक्ट का मतलब क्या है कि अगर आप जैसे एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका गैलरी में जितने भी वीडियो होगा वो दिखाई देगा, ठीक है। तो अगर आपके पास ऑडियो में साउंड इफेक्ट नहीं है, वीडियो में है, तो आपको वीडियो को अगर सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक वो ऑडियो में ही आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ जो मेरा ये वाला है, ये हंसने वाला। इसको सिलेक्ट करके नीचे आपको एक्सट्रैक्ट एंड ऐड ऑडियो पे क्लिक कर देना है। तो देखिए ये ऑडियो में आ चुका है, लेकिन मैंने सिलेक्ट क्या किया था, वीडियो को सिलेक्ट किया था, ठीक है। तो आपको इस तरीके से यहाँ पे देखिए जहाँ से हंसने वाला आवाज़ आ रहा है हम वहाँ से ले लेते हैं इसको और कुछ इस तरीके से मैंने ऐड कर दिया। अभी इस वीडियो में तो जो छोटा वाला जो स्लो मोशन किया है इस वीडियो को, इस पर क्या करना है, मुझे इसको थोड़ा मुझे इसमें इफेक्ट लगाना है। नीचे देखिए इफेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, इफेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बॉडी इफेक्ट पे जाना है और जो भी इफेक्ट आपको अच्छा लगता है उस इफेक्ट को सेलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से एडिटिंग हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए हो चुका है। तो यहाँ पे पूरा मतलब इसका एडिटिंग जो है वो एडिटिंग पूरा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको वीडियो तक ही साउंड इफेक्ट रखना है। ये पूरा हो चुका है। अगर मान लीजिए आपको वीडियो का लास्ट में मीम्स लगाना है तो नीचे आपको आगे की साइड देखिए यहाँ पे प्लस वाला आइकन देखने को मिल रहा है। प्लस वाला आइकन पे क्लिक करेंगे और जो भी मीम्स लगाना है उस मीम्स को आपको ऐड कर लेना है। देखिए मैंने ऐड कर लिया, प्यारी समझ गई, तो मैंने यहाँ पे देखिए उस मीम्स को भी ऐड कर लिया है, समझ गई। तो मीम्स को भी ऐड किया। अब मान लीजिएगा आपको वीडियो के एंड में कहीं मीम्स लगाना है। आलू सड़े सड़े अच्छा आलू सड़े सड़े बोल रहा है। अच्छा अब मान लीजिए वीडियो के बीच में कहीं साउंड इफेक्ट लगाना है, तो साउंड इफेक्ट लगाने के लिए सिंपली आपको वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से आपको थोड़ा बैक कर लेना है। बैक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए प्लस वाला आइकन देखने को मिलेगा। मान लीजिए बीच में कोई मीम्स लगाना है तो यहाँ पे आपको देखिए प्लस वाला आइकन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए प्लस वाले, इस पर क्लिक करेंगे
और जो भी मीम्स लगाना है, मैं एग्जांपल के लिए मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कोई भी मीम्स अगर मुझे अच्छा लगता है तो मैं उस मीम्स को यहाँ पे लगा लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये मीम्स है तो मैं इसको सेलेक्ट कर लिया, तो ये देखिए वीडियो के बीच में आ गया। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है सर। तो इस तरीके से मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। टमाटर सड़े अब यहाँ से मैं थोड़ा इसको डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि मुझे इस वीडियो के लिए मुझे नहीं लगता है कि मीम्स का ज़रूरत है, ठीक है। तो मैं इसको डिलीट कर दूंगा, वैसा ही रहने देता हूँ जैसे था। अच्छा और आगे में भी मीम्स लगाया है, तो आगे में आपको अगर मीम्स रखना है तो रख सकते हैं, नहीं तो मुझे तो डिलीट कर देता हूँ। और ये सिंपली आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिंपली एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे देखिए वीडियो बनकर रेडी हो गया। तो आई होप कि आप लोग सीख गए होंगे कि कॉमेडी शॉर्ट वीडियो को कैसे एडिटिंग करते हैं, अपने वीडियो में कैसे मीम्स ऐड करना है, कैसे फनी साउंड इफेक्ट ऐड करना है, सारा कुछ मैंने आज की इस वीडियो में आप लोग को बताकर दे दिया हूँ। बाकी रह गया, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से लेना है, मीम्स कहाँ से लेना है, उसके बारे में मैंने वीडियो बना रखा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं, और उस वीडियो को देखकर फनी साउंड इफेक्ट वगैरह को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आज के वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। चलिए तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।